कुछ करेंगे नहीं और दौड़ाता बहुत बिल्कुल देखिए करेगा नहीं आते वो एकदम बढ़ता है तो जमाने लोग ज्यादा मरता है ड्राइवर साहब सीधी में गाड़ी बनाने यहाँ पे ना हाँ मुझे वो लगा नाजायज दे रहा हाँ वो ना मेरा नाजायज दे रहा गाड़ी बनाने के लिए क्या है तो बुला के तो बनाइए आते वाले 20 रुपये में गाड़ी बना देगा घर में आके तो इसको बुलाएंगे बुला के तो देखिए 20 रुपये में आपको 30 रुपये में गाड़ी बना देगा घर में आके ना वहीं तो लेते हैं 20 रुपये दुकान में और यहाँ पर आके 20 रुपये में 30 रुपये गाड़ी बना